क्या तुमने ये चीज नोटिस करी कि जब हम अपनी उंगलियों को फोड़ते हैं तो उनमें से पट पट की आवाजें क्यों आती हैं? तो देखो, हमारी उंगलियों के हड्डियों के बीच जो जॉइंट्स होते हैं उसमें साइनोवियल नाम का एक चिपचिपा लिक्विड होता है। अब ये लिक्विड हमारी हड्डियों की मूवमेंट को स्मूथ बनाने का काम करता है और हड्डियों के जॉइंट्स को आपस में टकराने से भी रोकता है। अब जब हम हमारी उंगलियों के जॉइंट्स को दबाते हैं या खींचते हैं तब उसके साथ साथ वो लिक्विड भी खींचता है और खींचने की वजह से उस लिक्विड में एयर बबल बन जाते हैं और जब ये बबल फूटते हैं तो पट पट की आवाजें आती।